सर जी आप देख सकते हैं, मैं वेलकम करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे। आप इसकी बाइक की लुक देख सकते हैं, ये लगी हुई है यामाहा के ऊपर बाइक का एक हैवी बाइक का जिसको हम स्ट्रक्चर कहते हैं। तो हम आपको इसका बिफोर आफ्टर दिखाएंगे इंशाअल्लाह लजीम। कपड़ा साफ कपड़ा ये देख, और इसको हम आफ्टर भी दिखाएंगे आपको। बैंक के पैसा ना मेरा यार दी बैंक के पैसा। हाँ यार यूट्यूब पे जाएगी। देखें दोस्तों, ये वही बाइक है, बिफोर एंड आफ्टर का फ़र्क। ओह वाह, complete and final and then